दोस्तों फिर से नया कहानी का मोड़ आ गया। नया कहानी है, पहले यार देख लो, सोच लो, पहले सुन भी लो। कहानी अच्छा लगा तो प्लीज एक लाइक कर देना। देखो यार, लड़का पहले जूता मोच रहा था और धो रहा था और लड़की नहा रहा था। उसको क्या लड़का ने बदमाशी क्या किया, एक गमला लिया, गमला से लिए एक बाल्टी पानी लेगा, एक गमला पानी लेगा, उसको ऊपर गिरा देगा। लड़की 12 बोला तू हमको पानी क्यों भिजा रहा। उसने बोला कि मैं पानी नहीं भिजा, तुमको ऊपर से कोई आके पानी भिजा के भाग जा रहा। ऐसे करके वो ऐसे धोते गया, अब टेबल में बैठा। उसको बोला तुमने क्या करना है, देखो यार मेरे पास है ही नहीं कुछ बाल्टी ने, मैं कैसे करूँगा। ठीक है, ये बात बोल के लड़की का फिर इसे दोबारा किया। बस लड़के ने क्या किया, उसका मोबाइल में फ़ोन आया, बोला कि तुम बाल्टी लेके आओ, बाल्टी में बहुत सारा ढेर सारा मछली मारना है, चलो जाएगा तो चलो। लड़का ने बोला क्या हुआ आपको, जब बाल्टी तुम्हारे पास है तो चलो, मैं भी मछली मारने जाऊँगा। लड़की ने बोला दे एक बाल्टी दे, तू भी चलो। बस लड़का वहाँ से बाल्टी लेकर आ दिया। लड़की देखने लगा, सोच लिया कि मुझे ये भिजा रहा था, बस